क्या कहेंगे यहाँ पे कुछ है ये नोटिस? नहीं, हमारा तो एमसीडी का है भाई साहब। आप लोग का एमसीडी का है? हमारी उसकी दुकानें नहीं है। अच्छा नहीं है, हमारी एमसीडी की दुकान है। हमारा ताल्लुक बहुत एमसीडी से है। उनको पैसे नहीं मिले, उन्होंने कब्जा कर रखा है ये 25-30 साल से। वो खुद चले गए हैं, लेकिन वहाँ किराए पे लोगों को दे के चले गए हैं। वो खाली कराना चाहते हैं, बस ये मैटर है। अब आपको जानना है वहाँ सर, एक मिनट सर, वहाँ पे जो जाना है ना, वहाँ के जो प्रिंसिपल है, वाइस चांसलर है, आप उनसे पूछो, वो आपको हकीकत बताएंगे जी। हम तो वहाँ पे रहते नहीं है ना, अंदर हमने कोई कब्जा। बाकी सब ऐसे ही रह रहे हैं, कोई किसी का पता नहीं है। जिनकी जॉबें थी वो चले गए, जॉब रिटायर हो गए, कब्जे कर रखे हैं यहाँ पे सब ऐसे। जिससे पूछोगे ना वो कहेगा मेरे अंकल की है जगह, यहाँ पूछो कईयों से। नमस्कार दोस्तों, तो मैं अभी तिबिया कॉलोनी के अंदर ही परिसर के अंदर हूँ, जो कि करोल बाग अजमल खां रोड के ऊपर है। मैंने पिछले 2 वीडियो शेयर की। दोनों वीडियो में मैंने परिसर के अंदर क्या कुछ है वो दिखाने की कोशिश की, लोगों की बातें सुनाई, लोगों के विचार, वो क्या चाहते